ये देखें, ये साउंड इशू आ रहा है, गूंज आ रही है ये 18 HFP साउंड इशू। हाँ जी हाँ जी। ये देखें, हमने PCB बॉक्स जोन सा है वो साइड पे किया। ठीक है, अब प्रॉब्लम क्या आ रही है ये देखें। ये तो मोटर जैक है, ये बेस के साथ इंसर्ट हुआ हुआ है। ये देखिए आप, लेकिन बेस के साथ ये इंसर्ट हुआ है, इस वजह से ये मोटर गूंज आ रही। और एक दो यूनिट में ऐसे भी हुआ है कि ये जैक जोन सा ये अंदर बेस के अंदर इंसर्ट हुआ होता है। इसको सिर्फ मोटर की रोटेशन को हमने ये ऐसे करना है बस, और इसकी गूंज ख़त्म हो जाती है। ठीक हो गया, ये मॉडल देख लें।